महाराष्ट्र देश का आर्थिक पावर हाउस। यहाँ की जीडीपी सबसे ज्यादा और मुंबई को तो हम आर्थिक राजधानी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ है टाटा, रिलायंस और अडानी जैसी बड़ी कंपनियों का बिजनेस हब। और संस्कृति की बात करें तो यहाँ गणपति उत्सव, लावणी नृत्य और मराठी परंपराएं पूरे देश में मशहूर हैं। यहाँ की प्रकृति भी कमाल के हैं। एक तरफ एलोरा गुफाएं तो दूसरी तरफ सह्याद्री की हरियाली और समुद्री किनारे की खूबसूरत बीच। तो महाराष्ट्र है बिजनेस, नेचर और संस्कृति का परफेक्ट संगम। नमस्कार।